दोस्तों क्या आपके मोबाइल की भी आवाज़ जो है वो कम आ रही है। मान लो कि दोस्तों आप जो है जैसे कि यूट्यूब पर वीडियोस वगैरह देखते हो या आप जो है इंस्टाग्राम पर जो है रील्स वगैरह देख रहे हो, तो दोस्तों जैसे ही आप जो है वो कोई भी वीडियोस वगैरह प्ले करते हो तो आपको जो है वो उसकी आवाज़ नहीं आती, जिसके कारण दोस्तों आपको जो है वो वीडियोस वगैरह देखने का जो है वो मज़ा नहीं आ रहा। दोस्तों अगर आपके मोबाइल फ़ोन की भी आवाज़ जो है वो बहुत ही ज़्यादा कम है या आवाज़ आ ही नहीं रही, तो दोस्तों आप इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं, कैसे आप अपने मोबाइल फ़ोन की आवाज़ को जो है बढ़ा सकते हैं, यही आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा टाइम न वेस्ट करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपने करना क्या है, सबसे पहले आपने सेटिंग पर क्लिक करना है। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको जो है वो बेसिक सेटिंग बताऊंगा जो आपने सही करनी है। सबसे पहले आपने सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद में आपने साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। दोस्तों सबसे मेन सेटिंग है, बेसिक सेटिंग है, ये आपने सबसे पहले करनी है, ये बेसिक है। अब उसके बाद में अगर आपकी ये सब सेटिंग सही है, उसके बाद में आपको क्या सही करना होगा इसके बारे में आपको मैं ये बताऊंगा। जैसे ही दोस्तों आप साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दोगे तो सबसे पहले आपने करना क्या है, आपको यहाँ पर जो है 3 ऑप्शन दिख रहे होंगे, मीडिया, रिंगट्यून, नोटिफिकेशन। तो आपने इन सभी सेटिंगों को जो है वो आपने जो है वो फुल करके रखना है। मान लो कि दोस्तों होता क्या है, कई बार जो है वो हम इनको जो है वो थोड़ा सा जो है वो बंद कर देते हैं, जिसकी वजह से जो है वो हमारी आवाज़ जो है वो कम हो जाती है। मान लो कि हम जो है जैसे कि हमको इसको बंद कर देंगे तो होगा क्या, हमारे मोबाइल फोन की आवाज़ जो है वो ऑटोमेटिकली बंद होगी, क्योंकि हमने इस सेटिंग को जो है वो कम किया है। तो आपने इन सभी सेटिंगों को ऐसे ही करना है, आपने जो है वो सभी सेटिंगों को जो है वो फुल पर रखना है। मान लो कि दोस्तों ये तो मेन सेटिंग होगी, बेसिक सेटिंग होगी जो आपने जो है वो सही करनी है, और आपने यहाँ पर चेक करना है कि आपकी ये सभी सेटिंग फुल है। अगर तो सभी सेटिंग फुल है तब तो ठीक है, अगर फुल नहीं है तो आपने इनको फुल कर देने। मान लो कि दोस्तों आपकी ये सेटिंग सही है, तो दूसरे नंबर पर आपने करना क्या है, दूसरे नंबर पर आपने जो है यहाँ पर आपको जो है साउंड मोड वाला ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, तो आपने यहाँ पर क्लिक करना है। और यहाँ पर क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपने यहाँ पर जो है वो रिंगिंग वाले ऑप्शन को ही सिलेक्ट करना है, क्योंकि दोस्तों अगर आप जो है यहाँ से हटाकर जो है वो वाइब्रेट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दोगे या आप जो है वो साइलेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दोगे, तब भी दोस्तों आपके मोबाइल फोन की आवाज़ जो है वो कम हो जाएगी। तो आपने इसको जो है यहाँ पर साउंड मोड को जो है वो आपने रिंगिंग वाले ऑप्शन पर ही सिलेक्ट करके रखना है। दोस्तों ये सेटिंग होगी। उसके बाद में आपने करना क्या है, जैसे कि दोस्तों आप ऊपर से जो है वो शटर नीचे को करते हो, जैसे ही आप शटर नीचे को करते हो तो आपको यहाँ पर जो है वो एक ऑप्शन देखने को मिलता है, जैसे कि होता है जो है डू नॉट डिस्टर्ब वाला ऑप्शन। तो दोस्तों आपने यहाँ पर ये चेक करना है कहीं आपका ये वाला ऑप्शन जो है वो आपने जो है वो ऑन करके तो नहीं रखा, क्योंकि दोस्तों अगर आपका ये वाला ऑप्शन ऑन होगा तो आपको जब ऊपर की तरफ जो है वो चांद सा शो होने लग जाता है। दोस्तों को होगा क्या, अगर आपका ये वाला ऑप्शन भी ऑन होगा तब भी आपको जो है वो आवाज़ कम होने की जो है वो प्रॉब्लम आ सकती है। तो आपने इस ऑप्शन को भी जो है अगर आपका ये ऑन है तो आपने इसको ऑफ कर देना। अगर दोस्तों ये सब सेटिंग करने के बाद में भी आपकी प्रॉब्लम सोल्व नहीं हो रही, तब भी आपके मोबाइल फोन की आवाज़ कम आ रही है, तो दोस्तों आपने एक बार जो है वो अपने मोबाइल फोन को जो है वो स्विच ऑफ करके जो है वो फिर से ऑन करना है। जैसे दोस्तों आप अपने मोबाइल फोन को स्विच ऑफ करके फिर से ऑन करोगे, आपके मोबाइल फोन में जो है वो जो प्रॉब्लम होती है कई बार वो जो है वो सही हो जाती है। तो आपने एक बार अपने मोबाइल फोन को स्विच ऑफ करना है, फिर से ऑन करना है, हो सकता है आपकी प्रॉब्लम जो है वो सोल्व हो जाए। अगर दोस्तों फिर भी आपकी प्रॉब्लम सोल्व नहीं हो पा रही, तो दोस्तों इसका मतलब जो है वो आपके मोबाइल फोन में जो है कुछ प्रॉब्लम आ गई है। आपको जब भी किसी शॉप पर जाना चाहिए और अपने मोबाइल फोन को जो है वो सही करवाना चाहिए। दोस्तों ये कुछ जानकारी थी जो आज मैं आपको इस वीडियो में देना चाहता था। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको मेरी इस वीडियो से कुछ नॉलेज मिली हो। दोस्तों अगर आपको मेरी इस वीडियो से कुछ नॉलेज मिली हो तो मेरी वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, क्योंकि दोस्तों मैं आपको हमेशा ऐसी वीडियो लेकर आता रहता हूँ। मिलता है दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।